तो भाई मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि वीडियो एडिटिंग के लिए हम मटेरियल कहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे बेस्ट सोर्स है यूट्यूब। आपको एनिमेशंस चाहिए, साउंड इफेक्ट्स चाहिए, स्टिकर्स चाहिए, यूट्यूब पे आओ और यहाँ सर्च करो। जैसे मैंने सर्च किया सब्सक्राइब एनिमेशन ग्रीन स्क्रीन। क्रिएटर्स की वीडियोस में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होता है। जैसे इनमें से कोई एक करना है तो अपनी मर्जी से कर सकते हो, इस पर कोई कॉपीराइट नहीं आने वाला। और ग्रीन स्क्रीन कैसे रिमूव करनी है वो तो मैंने कई वीडियोस में बता रखा है। अब हमें क्लिक साउंड इफेक्ट चाहिए तो उसके लिए यूट्यूब पे ही सर्च करेंगे माउस क्लिक नो कॉपीराइट। जैसे ये आपने सुना, एक तो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा काफ़ी मटेरियल। दूसरा, अगर आपको कॉपीराइट फ्री इमेजेस या वीडियोस चाहिए तो उसके लिए आप गूगल पे जाओ और यहाँ सर्च करो पेक्सेल्स। ये वेबसाइट है, आप यहाँ से अपनी मर्जी की इमेजेस और वीडियोस डाउनलोड करके अपने प्रोजेक्ट्स में यूज़ कर सकते हो, कोई कॉपीराइट नहीं आने वाला। दूसरी वेबसाइट है भाई पिक्साबे, इस पर क्लिक करो और यहाँ ऊपर सर्च बार दिख रही है, इस पर क्लिक करके अपनी मर्जी की इमेजेस या वीडियोस ढूंढ लो। और इन वेबसाइट्स पे से आपने सिर्फ कॉपीराइट फ्री वीडियोस या इमेजेस डाउनलोड करनी है। जिन पे वाटरमार्क आ रहा है उनको डाउनलोड करके अपनी वीडियोस में यूज़ मत करना, वरना कॉपीराइट आ जाएगा। इसके अलावा अगर आपको प्रीमियम क्वालिटी के बैकग्राउंड्स चाहिए थंबनेल के लिए या वीडियो में लगाने के लिए तो सर्च कर लो फ्री पिक, इस पर क्लिक करो और यहाँ ऊपर सर्च बार पे टैप करो। वैसे अब यहाँ से आप चाहो तो AI वीडियोज़ या इमेजेस भी जनरेट कर सकते हो। हमें फ़िलहाल के लिए बैकग्राउंड चाहिए, ब्लू नियॉन बैकग्राउंड हमने सर्च किया भाई तो नीचे बहुत ही कमाल के बैकग्राउंड्स आ चुके हैं हमारे पास। हमने ये प्रीमियम लोगो वालों पे क्लिक नहीं करना, जो विदाउट वाटरमार्क हैं उनमें से किसी एक पे क्लिक करके सिंपली डाउनलोड करके अपने प्रोजेक्ट्स में बिल्कुल फ्री यूज़ कर सकते हैं। इस पर क्लिक किया, अब ऊपर डाउनलोड का बटन दिख रहा है, यहाँ इस पर क्लिक करो साथ एरो पे और जिस भी फॉर्मेट में चाहिए डाउनलोड कर लो। सिंपली JPG पे क्लिक करेंगे और ये बैकग्राउंड फ्री में डाउनलोड हो जाएगा हमारे पास। अब स्टिकर्स या आइकॉन्स के लिए आप गूगल पे सर्च करो फ्लैट आइकॉन। टॉप वाली साइट पे क्लिक कर लो flaticon.com और यहाँ पे अपनी मर्जी के आइकॉन्स या स्टिकर सर्च कर लो। देखो फेसबुक का आइकॉन मुझे चाहिए था तो मैंने फेसबुक सर्च किया, बहुत सारे आइकॉन्स हमारे पास आ चुके हैं भाई। यहाँ इस आइकॉन पे क्लिक किया और नीचे PNG पे टैप करते हैं, फ्री डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ से मैक्सिमम वेबसाइट्स में आपको प्रीमियम वाले भी देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन फ्री में भी बहुत कुछ मिल रहा है भाई, तो बिल्कुल फ्री में हमने डाउनलोड कर लिया। इसी तरह यूट्यूब, टिकटॉक या किसी भी तरह का आइकॉन चाहिए आपको, कोई भी स्टिकर चाहिए यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। देखो यहाँ पे स्टिकर्स का भी एक आपको सेक्शन देखने के लिए मिल जाता है, कुछ इस तरह के स्टिकर्स हैं। और एनिमेटेड आइकॉन्स मतलब GIS भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए एनिमेटेड आइकॉन्स पे क्लिक करो, कुछ इस तरह के एनिमेशंस भी आप डाउनलोड कर सकते हो अपनी वीडियोस में यूज़ करने के लिए। नीचे डाउनलोड के बटन पे क्लिक करते हैं और MP4 में भी किया जा सकता है, PNG या GIF। हमें चाहिए GIF, इस पर क्लिक किया और बिल्कुल फ्री में डाउनलोड हो चुका है, कोई वाटरमार्क या इस तरह की चीज़ नहीं है इसमें। अब कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड म्यूज़िक की बात की जाए तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके पास है भाई यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी का। गूगल में सर्च करो, यहाँ ऑडियो लाइब्रेरी पे टैप करो, यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी। यहाँ से दुनिया भर के कॉपीराइट फ्री म्यूजिक्स आपको मिल जाते हैं, अपनी वीडियोस में यूज़ कर सकते हो बिना किसी टेंशन के। यहाँ थोड़ा जूम इन करेंगे और फिल्टर लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे यहाँ पे और अपनी मर्जी का कोई भी म्यूज़िक सर्च करेंगे, ये जिस मूड में हमें चाहिए यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहीं से आप साउंड इफेक्ट्स भी डाउनलोड कर सकते हो, साउंड इफेक्ट्स वाले सेक्शन में आना और यहाँ से सर्च करके डाउनलोड कर लो। एक बात का ध्यान रखना कि YouTube ऑडियो लाइब्रेरी में भी शायद कुछ ऐसे कॉपीराइट फ्री साउंड्स या म्यूजिक्स मिल सकते हैं आपको जिनमें सामने एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड लिखा आएगा। उनको या तो डाउनलोड ही मत करो, या फिर डाउनलोड करके वीडियोज़ में यूज़ कर रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में नीचे क्रेडिट दे दो कि आपने कहाँ से डाउनलोड किया है, आर्टिस्ट का नाम और इस तरह की थोड़ी बहुत डिटेल लिख दो, फिर कॉपीराइट के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप एट्रीब्यूशन वालों की तरफ जाओ ही ना, फ्री में इतना कुछ मिल रहा है आपको तो उसकी क्या ज़रूरत है। इसके अलावा जो एक वेबसाइट मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे उससे कभी भी कॉपीराइट नहीं आया और आई होप के फ्यूचर में भी कोई इशू नहीं आने वाला। उस वेबसाइट का नाम है creatormix.com। इस पर क्लिक करेंगे और नीचे न्यू रिलीजेस में से किसी भी एक सेक्शन पर टैप करेंगे, जिस तरह का म्यूज़िक हमें चाहिए यहाँ से प्ले करके चेक कर सकते हैं भाई। और सामने डाउनलोड का बटन है, डाउनलोड करके फ्री में अपनी वीडियोज़ में यूज़ करो। मैं तो क्रेडिट भी नहीं देता भाई, स्टार्ट में 2-3 ऑडियोज़ का क्रेडिट दिया था, उसके बाद क्रेडिट नहीं दिया। 2-3 साल से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे कोई भी इशू नहीं आया। लेकिन सबसे सेफ तरीका ये है कि आप छोटा सा क्रेडिट नीचे दे दो, VG Music by creatormix.com, इस तरह लिख दो एक ही लाइन में, बस कोई इशू नहीं आने वाला। इसके अलावा आप ऑडियोज़ या वीडियोज़ अब AI से भी जनरेट कर सकते हो। इमेजेस और वीडियोज़ जनरेट करने के लिए एक वीडियो तो मैंने बनाई है, मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, नैनो बनाना से कैसे आप जनरेट कर सकते हो ये सारी चीज़ें। एक और उससे भी ज़्यादा डेप्थ वाली और डिटेल्ड वीडियो आने वाली है ट्रेंडिंग AI इमेजेस और वीडियोस जनरेट करने के लिए।
सो ये कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं भाई जो कि मैं खुद यूज़ करता हूँ ऑडियो वीडियो एडिटिंग के लिए मटेरियल जब भी चाहिए होता है। इसके अलावा कई ऐसे बड़े क्रिएटर्स हैं जो अपने टेलीग्राम चैनल्स पे भी इस तरह का मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। आप यूट्यूब पे सर्च करके वो चैनल्स भी ज्वाइन कर सकते हो। और मुझे भी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना कि टेलीग्राम चैनल बनाऊँ मटेरियल के लिए या नहीं। तो लाइक फॉलो एंड शेयर कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।